ओके दोस्तों, ये है पोको M4 Pro। इस वीडियो के अंदर इसका साउंड टेस्ट करने वाले, बट क्या कुछ कवर होने वाला है। बीट, वोकल, साउंड रिकॉर्डिंग, हिंदी म्यूजिक, लाउडनेस, सब कुछ एक्यूरेटली हम टेस्ट करने वाले। एंड मोस्ट इंपोर्टेंट, इसके अंदर स्टूडियो डुअल स्पीकर दिया है कि नहीं, वो भी हम देखने वाले। तो फर्स्ट ही पे मैं कंफर्म कर देता हूँ, इसके अंदर स्टूडियो स्पीकर दिया है, यानी कि 2 स्पीकर 2 तरफ दिया है। तो इसको टेस्ट कर लेते हैं कैसे ये काम करता है, लेफ्ट राइट दोनों ही। तो ऊपर नीचे दोनों तरफ से आपको सेम आवाज सुनने को नहीं मिलेगा। नीचे की तरफ थोड़ा सा ज्यादा है, ऊपर की तरफ थोड़ा सा कम है। बट यस, एक्चुअली में वो डॉल्बी वाला फील यहाँ पे आ रहा है। स्टूडियो हमने चेक कर लिया, अभी इसका लाउडनेस चेक करके देखते हैं 10, 50 एंड 100% वॉल्यूम पे मैक्सिमम कितना लाउडनेस मिलता है। तो फर्स्ट 10%, अभी 50%, अभी 100%। वन 106 डेसिबल तक मैक्सिमम इसका लाउडनेस रीच किया एंड बहुत ही अच्छा सा रिच साउंड हमें सुनने को मिल रहा है। तो लाउडनेस इसका ठीक ठाक ही है। अगला इसका साउंड रिकॉर्ड करके देखते हैं माइक क्वालिटी कैसा है। ये जो साउंड आप सुन सकते हैं, ये पोको M4 Pro के ओरिजिनल माइक से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो समझ सकते हैं कैसा साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड करता है। एंड इस वीडियो टोटल लाइक में 500 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को कंप्लीट कर दो। एंड इसका कैमरा टेस्ट ऑलरेडी पब्लिश हो चुका है हमारे दूसरे चैनल SB डिजिटल पे, तो चेकआउट जरूर करना। तो अभी इसको सुन लेते फुल वॉल्यूम पे। ये जो साउंड आप सुन सकते हैं, ये पोको M4 Pro के ओरिजिनल माइक से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो समझ सकते हैं कैसा साउंड क्वालिटी ये रिकॉर्ड करता है। एंड इस वीडियो टोटल लाइक में 500 लाइक, तो जल्दी से लाइक एम को कंप्लीट कर दो। एंड इसका कैमरा टेस्ट ऑलरेडी पब्लिश हो चुका है हमारे दूसरे चैनल SB डिजिटल पे, तो चेकआउट जरूर करना। आसपास का नॉइस क्लियर करके एक बेटर ऑडियो प्रोड्यूस करता है। सेमी प्रोफेशनल काम के लिए आप इसको आराम से यूज कर सकते हैं। मुझे बहुत ही बढ़िया लगा इसका साउंड रिकॉर्डिंग क्वालिटी। अगला, यूट्यूब पे अगर आप कोई वीडियो वगैरह देखते हो तो कैसा साउंड करता है, यानी कि वोकल क्वालिटी इसका कैसा आता है कोई भी नॉर्मल वीडियो देखने के टाइम। ये है Realme Narzo 50 5G। डिस्काउंट वगैरह लगा के 15,000 के अंदर ही मिल रहा है। 48 MP का सेंसर पीछे, 8 MP का सामने, फुल कैमरा सेटिंग्स हम एक्सप्लोर करने वाले हैं। Realme Narzo 50 5G के कैमरा कैसा है जानने के लिए देखते रहिए। अब Narzo 50 5G के बहुत ही ज्यादा क्लियर क्रिस्टल साउंड हमें सुनाई दे रहा है। तो एक्चुअल जो वॉइस का वोकल क्वालिटी हो बहुत ही ज्यादा क्लियरिटी के साथ यहाँ पे आउटपुट मिल रहा है। तो नॉर्मली कोई भी यूट्यूब वीडियो या मूवीज देखने के टाइम आपको बहुत ही बढ़िया क्लियर क्रिस्टल ऑडियो सुनने को मिलेगा। अब कुछ हिंदी गाने में आपको सुनाता हूँ कैसा साउंड करता है। एक्चुअल जो साउंड का रीच है वो बहुत ही ज्यादा है। ट्रिबल स्लाइटली ज्यादा डायरेक्टली कान में आके हिट करता है। एंड ये जो डुअल स्पीकर दिए इसकी वजह से अच्छी तरीके से समझ में आता है कि दोनों तरफ से ही साउंड ये निकल रहा है। ओवरऑल इसके साउंड मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। रिकॉर्डिंग क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी तरीके से, इसका माइक बहुत ही बढ़िया है। नॉर्मली यूट्यूब वीडियो मूवीज देखने के टाइम को अच्छा खासा बेस वोकल बैलेंस क्वालिटी का मिलने वाला है। तो फाइनली इसका साउंड क्वालिटी मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। बस एक ही कमियां है कि बेस थोड़ा सा कम है। अब रेटिंग्स की बात करूँ तो मैं इसको देना चाहूंगा 4.2 आउट ऑफ 5 बाई।